मेरे था। कैपिलरी चेक करने के लिए आपने इसको प्रेशर देना थोड़ा सा, अगेन लगा के गेज होगी। यहाँ पे हमने इसको प्रेस करना है, ठीक है, क्योंकि ये गर्म है इसलिए मैं रबड़ के साथ इसको प्रेस कर रहा हूँ। यहाँ से इसको गैस ऑन करनी है, थोड़ी सी गैस दे के हमने यहाँ पे कैपिलरी चेक करनी है। ये देखिए, ये कैपिलरी इसकी चेक हो गई, ओके है। गैस रिटर्न आ रही है कैपिलरी से। उसके बाद फिर हमने गेज बंद करके इसकी लाइन अलग कर देनी है। जिसने ये पहले फ्रिज तैयार की थी ना, उसने सारी इसकी जो है ना डिज़ाइनिंग ख़राब की थी कंडेंसर की, इसलिए हमें थोड़ा सा मुश्किल हो रही है। कैपिलरी भी काट दी थी उसने, देखिए कितनी छोटी कैपिलरी कर दी है, ठीक है। ये कैपिलरी हमने मैक्सिमम आधा इंच से भी थोड़ी सी कम हमने फ़िल्टर के अंदर लगाई है। चलें जी, कैपिलरी का टांका भी लग गया है। दोबारा इसको गेज लगाएं। गेज लगाने के बाद हमने गैस ऑन कर दी है। सर्दियां हैं इसलिए मेरे सिलेंडर का प्रेशर जो है वो R600 है, इसलिए बहुत ही नीचे चला गया। सर्दियों की वजह से गैस ठंडी है, गर्मी होती तो ये फ़ौरन जो है ना प्रेशर ऊपर चला जाता है। जितना प्रेशर गया ठीक है हमने दे दिया। इसके बाद हम फ्रिज को ऑन करेंगे। फ्रिज को ऑन कर दो जी। जैसे ही हमने फ्रिज ऑन की, सिलेंडर हमने बंद कर देना है और 0 से थोड़ा सा ऊपर रख के वाल सेट करना है हमने सिलेंडर का। ये देखें थोड़ा सा, ये प्रोसेस भी हमने 1 मिनट के लिए करना है, ठीक है जी। 1 मिनट भी ज़्यादा है, मैक्सिमम 35 से 40 सेकंड तक। कंप्रेसर चल रहा है, ठीक है। हीट चेक करते रहेंगे साथ साथ। यहाँ डिस्चार्ज से शुरू होती है हीट और स्टेप बाय स्टेप कंडेंसर के अंदर, कॉइल्स के अंदर ये सारी ऊपर से घूम के, ठीक है जी, सारी ऊपर से घूम के यहाँ से रिटर्न हो के फ़िल्टर तक आएगी। याद रखें कभी भी हीट गर्मी हो या सर्दी हो यहाँ तक नहीं आनी चाहिए। कंडेंसर की हीट अगर यहाँ तक आ रही है, आपके फ़िल्टर तक आ रही है, फ़िल्टर आपका हीट हो रहा है, तो या तो आपका कंप्रेसर बड़ा है या आपने गैस ज़्यादा डाल दी है, ठीक है। कंप्रेसर अगर बड़ा लगा देंगे फिर भी हीट यहाँ तक आएगी, गैस कम डलेगी और प्रेशर क्योंकि कंप्रेसर का ज़्यादा होगा, हीट यहाँ तक आ जाएगी, फ़िल्टर गर्म होगा, उसके साथ कंप्रेसर भी गर्म होगा। आपका पंप वीक हो सकता है, जल्दी से जल्दी पंप वीक हो सकता है। 1-1.5 महीने में या 1 हफ़्ते में, या हो सकता है 1 दिन भी ना चले। और दूसरा कंप्रेसर जल भी सकता है। हमेशा कंप्रेसर प्रॉपर कैपेसिटी के मुताबिक लगाएं। अगर आप कंप्रेसर बड़ा ले आते हैं, अगर आपके पास कंप्रेसर बड़ा है, आपको पास दूसरा कंप्रेसर नहीं है, इसके साइज़ का कंप्रेसर नहीं है, तो फिर इसके कंडेंसर को बढ़ा दें।
एक एक्स्ट्रा कंडेंसर जैसे ये लगाया मैंने, एक एक्स्ट्रा कंडेंसर लगा लें। 1.10 1.8 का मिल जाता है कंडेंसर, आप उस हिसाब से लगा लें। कितनी कैपेसिटी मिसाल के तौर पर आपका कंप्रेसर लगना है 1/5 का और आपने लगा दिया 1/4 का, तो 1/4 का चलेगा नहीं, उसका पंप वीक हो जाएगा या फिर ओवर हीट होकर ट्रिप करेगा, बार बार कूलिंग नहीं प्रॉपर होगी, गैस कम डलेगी, नीचे वाले खाने में कूलिंग नहीं आएगी, ये 100 मसले बनेंगे। इसलिए आपको चाहिए कि आप उसमें 1.10 का एक कंडेंसर साथ ऐड करें, ठीक है। उसके बाद उसमें गैस फिल करें और हीट जो है वो फ़िल्टर के पीछे रहनी चाहिए। कम से कम एक कॉइल ठंडा होना चाहिए, फ़िल्टर के पीछे एक कॉइल जो है ना, ये यू बने हुए होते हैं, ये एक ठंडा होना चाहिए, गर्म नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। चलें, हमारी गैस पूरी तकरीबन हो गई है 0 के ऊपर। जैसे ही हमने बंद किया, ठीक है, ये बंद कर दिया हमने, तो हमारी सुई जो है ना बिल्कुल 0 के ऊपर है, नीचे माइनस पे नहीं गई, इसका मतलब गैस पूरी हो गई है।